नमस्कार, आप देख रहे हैं दंगल टुडे और दंगल टुडे में मध्य प्रदेश में झमाझम बारिश का सिलसिला जारी है। मध्य प्रदेश के कई जिलों में आज भी बारिश का दौर थमने वाला नहीं है। मौसम विभाग ने आज और कल भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। उज्जैन, रतलाम, झाबुआ समेत 23 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी हुआ है। राजधानी भोपाल में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना जताई गई है। वहीं सिवनी, बालाघाट, मंडला और डिंडोरी जिलों में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी है। यानी आने वाले 2 दिनों में मध्य प्रदेश के कई इलाकों में तेज बारिश का असर देखने को मिलेगा। कैमरामैन इकबाल के साथ मैं संचिता, दंगल टुडे।